एक छोटे से गांव में मोटो और भालू रहते थे। सुबह सवेरे उठकर खेतों में जाते, ट्रैक्टर से हिल चलाते, बीज बूते, पानी देते। उनकी मेहनत रंग लाई, सुनहरी खेत लहलहाने लगे। फिर एक दिन खबर फैली कि बड़ा सैलाब आने वाला है। मोटो और भालू ने हिम्मत न हारी, मिट्टी के बंद बनाने लगे ताकि अपनी फसल और घर बचा सकें। लेकिन जब सैलाब आया तो सब कुछ बहा ले गया। खेत डूब गए, कच्चा मकान गिर गया। दोनों टूटे दिल के साथ पानी में भीगी जमीन पर बैठ गए। उदासी, बेबसी, मेहनत जाया हो गई, लेकिन हौसला नहीं टूटना चाहिए। हम फिर से शुरू करेंगे।